जब हम लोग अलग बनाए महागठबंधन तो कोई दिल्ली से एक भी आजकल खाली दू नेता कहलाते तो कह वो प्रधानमंत्री कहलाते वो गृहमंत्री कहलाते हैं अब आकर के यहां भाषण दिए थे क्या बोले थे तो आज फिर कहीं और भाषण दे रहे हैं अब आप जरा बताइए क्या अनुभव है इन लोगों का दो हजार इक्कीस में पहली बार ये राजनीति में राज्य मंत्री बने कितना दिन का अनुभव है क्या देश की आजादी को आप जानते हैं और अपने पार्टी के नेताओं को भी नहीं जानते हैं जिन लोगों ने काम किया और हम उनके साथ थे और उन्होंने जो मौका दिया और जितना काम किया उसकी कोई चर्चा ये लोग नहीं करते हैं कोई काम नहीं करते हैं हर चीज पर कब्जा किए हुए हैं यहां कितनी बड़ी में पत्रकार में उपस्थित है लोग ना थी जी हम आप लोग, आप लोग को रखे थे जब यहाँ पटना में मीटिंग हुई थी बाद में सब लोगों को बुलाए सैकड़ों से भी ज्यादा पत्रकार थे और सब पार्टी के लोग बैठे और सब लोगों से बातचीत हुई लोगों की और उसी तरह से वहाँ था वहाँ तो हम तो कह दिए थे तो क्योंकि तो तो बात हो गई अंदर घोटालेबाज है इंडिया में बड़े बड़े घोटालेबाज है अरे भाई अब इतना लोग एकजुट हो रहा है की जो लोग भारत के सब कुछ को इतिहास को बदलना चाहते हैं अब इतिहास नहीं बदलेगा आजादी की जो लड़ाई है उसके बारे में एक एक तरह से मालूम होगा अब नई टेक्नोलॉजी आ गई है और जिस तरह से मीडिया का सहयोग लेकर के जो ये सब कर रहे हैं आजकल तो पुरानी बातों को किसी को याद रखने देंगे तो जितना चीज है तो नई पीढ़ी के लोगों को हम लोग कितना करवाए एक एक चीज बोलिए आप जाकर के देख लीजिए स्कूल में और सब जगह क्या क्या दिखाया बापू ने क्या कहा एक एक चीज हम लोग चारों तरफ लोगों को कहते हैं और कभी एक बार भी नाम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का बापू का नाम भी लेता है जी आजादी की लड़ाई में हुआ की पो पो पे थी। तो थी। अभी अटल बिहारी वाजपेयी जी तो वो ठीक करते थे अब यहाँ गया है लोग कई साल से तेलो का तो राज एक राज्य में फिर यहाँ नौ साल से दसवा चल रहा है तेन का एक अलग तौर तरीका है ऐसा कभी नहीं था देश के इतिहास को बदलने की कोई कोशिश नहीं की गई अभी बदलना चाह रहे इसलिए तो हम अलग हो गए और हम लोग लगाए हैं सब लोगों को जरा पुरानी चीजों को कोई भूल जाएगा तो नई पीढ़ी के लोगों को मालूम नहीं होगा जो आजादी की लड़ाई में रहा नहीं उसी को कहेगा कि ऐसा हुआ वैसा हुआ देखिए ना बिहार में कितना काम हम लोग किए अब आता है तो उसके पटिया वाला लोग देखो कितना अच्छा केंद्र का अरे केंद्र से हो रहा है कि हम ही लोग कर रहे हैं सब एक एक काम जो कर रहे हैं जो हम यहाँ शुरू किए बहुत चीज तो उसको अपना एडॉप्ट किए अपना नाम लेकर तो हम तो पैसा सब चीज में नहीं लगे हम खुद न कर रहे हैं इसलिए सब चीज छोड़ छोड़ी आपको बता देते हैं तो है। लोगों की तो लोगों के हित में, तो में काम करना और हम लोग सबके सब तो हित में काम करते हैं विकास का काम करते हैं आपस में कोई विवाद न हो एकदम बिल्कुल अच्छा माहौल रहे हम लोगों के लिए सबसे बड़ी चिंता बिहार में है मीटिंग कर चुके हैं सबके लिए कैबिनेट से भी कर दिया सब लोगों को मदद पहुंचाएंगे किसान तो हम लोग इसमें लगे हुए रहते हैं अब पहले जो लोग बिहार में भी था अपने साथ था ठीक ठाक था आज कल मेरे खिलाफ बोलता है इसीलिए खिलाफ बोलता है कि हम बोल रहे हैं खिलाफ ताकि जो केंद्र में है वो माने कि नहीं है ठीक है और उसको जगह मिले किसी को मिल रहा है ये सब सोच लीजिए कौन सा सरकार चल रहा है क्या स्थिति है इसलिए हम लोग तो इस कोई ध्यान नहीं हम लोगों का काम है कि हम लोग काम करेंगे लोगों की सेवा करेंगे और समाज में प्रेम और भाईचारे का भाव होना चाहिए ये सब लोग कुछ बोल करके आपस में झगड़ा कराना चाहते हैं और हम लोग बोलिए कितना शुरू से ही किए हिंदू हो मुस्लिम हो कोई जात के लोग हो सब लोग हो लेकिन तरह तरह का कौन कौन बात करते रहता है किसके लिए नहीं हम लोग उत्थान के लिए काम कर रहे हैं तो सब तरह से हम लोग काम कर रहे हैं हम लोग तो काम करते रहेंगे लेकिन हाँ हम लोग जो काम करते हैं वो सबका प्रचार नहीं ना हो पाएगा लेकिन जनता को तो पते रहे आप विभाग का नाम क्या है विज्ञान एवं प्रावैधिकी विभाग तब हमको लगा है कि खाली विज्ञान एवं प्रावेदिकी विभाग नाम बदल करके इसका नाम कर दे विज्ञान प्रावैधिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग अब जब हम लोग शिक्षा बना दिए हैं सब जगह जब बना रहे हैं इतना इंजीनियरिंग का तो इसीलिए आपके विभाग का नाम हम लोग बने विज्ञान एवं प्रावैधिकी का नाम बदल करके विज्ञान प्रावैधिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग हम लोग कर रहे हैं और बहुत मेरी इच्छा है तो बहुत जल्दी अब कैबिनेट में ला इसको फाइनलाइज करवाएंगे समझ गए ना ये इच्छा है तो आपको हम आज कह रहे हैं तो तुरते आज प्रस्ताव ला करके दे दीजिए समझ गए कि नहीं हम क्या रहे ये नाम बदल जाए आप अगर उनसे पति आते रहते थे मेरा नहीं सुनते हम तो बस ये सब बच सुन रहे हम ये भी चाह रहे इसका नाम भी बदल जाए तो इसका तो भी है बदल करके हम लोग करना चाहते हैं सब वो खूब आग आगे बढ़िए और ठीक ही उप मुख्यमंत्री जी ने कितना बात बताया कितना बहाली हम लोग करवा रहे हैं ये तो आप लोगों के डिपार्टमेंट से संबंधित है आप बगल में में तो बैठे ही हुए हैं शिक्षा शिक्षा मंत्री जी भी तब कितने लोगों को के क्षेत्र कितनी बहाली की शुरुआत की गई हर तरह से हर क्षेत्र में हर जगह पुलिस में कितनी बहाली हर तरह से किसी भी चीज में कहीं भी मेडिकल कॉलेज हर जगह तो जहां भी आवश्यकता है सब जगह ठीक ही हम लोग तो दस लाख को नौकरी देंगे और दस लाख को काम का और अवसर मिले तो इसीलिए ये सब चीज जो हम लोग कर रहे हैं तेजी से तो सब होगा बहुत अच्छे ढंग से काम होगा बिहार आगे बढ़ेगा लेकिन अब बिहार के बारे में जरा भी कोई चिंता करता है जी तो ठीक है कि बिना मतलब का प्रचार प्रसार करता है जरा बताइए तो यहाँ पर जो भी कम्मा हुआ है वो कोई काम किया है ये लोग जो नौ साल से है यहाँ कौन काम किया ये सब कम्मा जो हम लोग करते रहे हैं तो कई बार इसी को केंद्र में वो पॉलिसी बना के सोच रहा था कि भाई इसी को हम लागू कर दें ताकि सब... जब हम लोग अलग बनाए महागठबंधन तो दिल्ली से एक आजकल खाली दू गो नेता कहलाते हैं वो प्रधानमंत्री कहलाते हैं वो गृहमंत्री कहलाते हैं आप आकर के यहां भाषण दिए थे क्या क्या बोले थे तो ये आज फिर कहीं और भाषण दे रहे हैं अब आप जरा बताइए क्या अनुभव है इन लोगों का दो हजार इक्कीस में पहली बार ये राजनीति राज्य मंत्री बने कितना दिन का अनुभव है देश की आजादी को आप जानते हैं पर किए हुए हैं यहाँ कितनी बड़ी संख्या में पत्रकार में उपस्थित तो है आप जब लोग आए नीजी आप लोग को रखे थे जब यहाँ पटना में मीटिंग हुई थी अब आपने सब लोगों को बुलाया सैकड़ों से भी ज्यादा पत्रकार थे और सब पार्टी के लोग बैठे और सब लोगों से बातचीत हुई लोगों की और उसी तरह से वहाँ था वहां तो हम तो कह दिए थे जो बातचीत तो बात हो गई तो तो है इस इंडिया में बड़े बड़े घोटालेबाज है अरे भाई अब इतना लोग एकजुट हो रहा है की जो लोग भारत के सब कुछ को इतिहास को बदलना चाहते हैं अब इतिहास नहीं बदलेगा आजादी की जो लड़ाई है उसके बारे में एक एक तरह से मालूम होगा अब नई टेक्नोलॉजी आ गई है और जिस तरह से मीडिया का सहयोग लेकर के ये सब कर रहे हैं आजकल तो पुरानी बातों को किसी को याद रखने देंगे तो जितना चीज है तो नई पीढ़ी के लोगों को हम लोग कितना करवाए एक चीज बोलिए आप जा करके देख लीजिए स्कूल में और सब जगह क्या क्या दिखाया बापू ने क्या कहा एक एक चीज हम लोग चारों तरफ लोगों को करते हैं और कभी एक बार भी नाम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का बापू का नाम भी लेता है जी आजादी की लड़ाई में हुआ की बात तो थी। अभी अटल बिहारी वाजपेयी जी तो वो ठीक करते थे अब यहाँ गया है लोग से से कई साल लोगों का तो राज किए एक राज्य में फिर यहाँ नौ साल से दसवा चल रहा है तेन का एक अलग तौर तरीका है ऐसा कभी नहीं था देश के इतिहास को बदलने की कोई कोशिश नहीं की गई अभी बदलना चाह रहे हैं इसलिए तो हम अलग हो गए और हम लोग लगाए हैं सब लोगों को जरा पुरानी चीजों को कोई भूल जाएगा तो नई पीढ़ी के लोगों को मालूम नहीं होगा वो आजादी की लड़ाई में रहा नहीं उसी को कहेगा कि ऐसा हुआ वैसा देखिए ना बिहार में कितना काम हम लोग किए अब आता है तो उसके पटिया वाला लोग देखो कितना अच्छा केंद्र का अरे केंद्र से हो रहा कि हम ही लोग कर रहे हैं सब एक एक काम जो कर रहे हैं जो हम यहाँ शुरू किए बहुत चीज तो उसको अपना एडॉप्ट अपना नाम लेकर हम तो पैसवा सब चीज में नहीं लगी है हम लोग खुद न कर रहे हैं इसलिए सब छोड़ दीजिए आपको बता देते हैं तो तो दे लोगों की लोगों के हित में काम तो करना लोगों के हित में काम करना और हम लोग सबके हित में काम करते हैं विकास का काम करते हैं आपस में कोई विवाद न हो एकदम बिल्कुल अच्छा माहौल रहे हम लोगों के लिए भी सबसे बड़ी चिंता बिहार में है मीटिंग कर चुके हैं सबके लिए हम लोगों ने कैबिनेट से भी कर दिया सब लोगों को मदद पहुंचाएंगे किसान <स्वार> तो हम लोग इसमें लगे तो हुए रहते हैं ये अब पहले जो लोग बिहार में भी था अपने साथ था ठीक ठाक था आजकल मेरे खिलाफ बोलता है इसीलिए खिलाफ बोलता है की हम बोल रहे हैं खिलाफ ताकि जो केंद्र में है वो माने कि नहीं ये ठीक है और उसको जगह मिले किसी को मिल रहा है ये सब सोच लीजिए कौन सा इसका सरकार चल रहा है क्या स्थिति है इसलिए हम लोग तो इस सब पर कोई ध्यान नहीं हम लोग का काम है कि हम लोग काम करेंगे लोगों की सेवा करेंगे और समाज में प्रेम और भाईचारे का भाव होना चाहिए ये सब लोग कुछ कुछ बोल करके आपस में झगड़ा कराना चाहते हैं और हम लोग बोलिए कितना शुरू से ही किए हैं हिंदू हो मुस्लिम हो कोई जात के लोग हो सब लोग लेकिन तरह तरह का कौन कौन बात करते रहता है किसके भी नहीं हम लोग उत्थान के लिए काम कर रहे हैं तो सब तरह से हम लोग काम कर रहे हैं हम लोग तो काम करते रहेंगे लेकिन हाँ हम लोग जो काम करते हैं सबका प्रचार नहीं ना हो पाएगा लेकिन जनता को तो पते नहीं आप विभाग का नाम क्या है विज्ञान एवं प्रावैधिकी विभाग तब हमको लगा है कि खाली विज्ञान एवं प्रावैधिकी विभाग नाम बदल करके इसका नाम करते विज्ञान प्रावैधिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग अब जब हम लोग शिक्षा बना दिए हैं सब जगह जब बना रहे हैं इतना इंजीनियरिंग का तो इसीलिए अब आपके विभाग का नाम हम लोग विज्ञान एवं प्रावधिकी का नाम बदल करके विज्ञान प्रावधिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग हम लोग करवाएंगे आपको दे दीजिए समझ गए कि नहीं हम क्या रहे ये नाम बदल जाए आप अगर उनसे बतियाते रहते थे, थे मेरा बतवे नहीं सुनते हम तो कहते हैं हम भी चाह रहे इसका नाम भी बदल जाए कोई इसका तो भी है कि बदल करके हम लोग करना चाहते हैं सब हो आग आगे और खूब आगे बढ़िए और ठीक ही कहा उप मुख्यमंत्री जी ने कितना बात बताया कितना बहाली हम लोग करवा रहे हैं ये तो आप लोगों के डिपार्टमेंट से संबंधित है आप बगल में तो बैठे ही हुए हैं शिक्षा मंत्री जी भी तब कितने लोगों को शिक्षा के क्षेत्र में कितनी बहाली की शुरुआत की गई हर तरह से हर क्षेत्र में हर जगह पुलिस में कितनी बहाली हर तरह से किसी भी चीज में कहीं भी मेडिकल कॉलेज हर जगह तो जहां भी आवश्यकता है सब जगह और ठीक ही कहा इन्होंने हम लोग तो दस लाख को नौकरी देंगे दस लाख को काम का और अवसर मिले तो इसीलिए ये सब चीज जो हम लोग कर रहे हैं तेजी से तो सब होगा बहुत अच्छे ढंग से काम होगा बिहार आगे बढ़ेगा लेकिन अब बिहार के बारे में जरा भी कोई चिंता करता है, तो कर है कि तो ठीक है बिना मतलब का प्रचार प्रसार करता है जरा बताइए तो यहां पर जो भी कम्मा हुआ है वो कोई काम किया है ये लोग जो नौ साल से है यहां तुम काम किया ये सब कम्मा जो हम लोग करते रहे हैं तो कई बार इसी को केंद्र में वो पॉलिसी बना के सोच रहा था कि भाई इसी को हम लागू कर दें ताकि जब हम लोग अलग बनाए महागठबंधन तो कोई दिल्ली से एक जो आजकल खाली दू गो नेता कहलाते हैं कह वो प्रधानमंत्री कहलाते वो गृहमंत्री कहलाते हैं अब आकर करके यहां भाषण दिए थे अच्छा क्या बोले थे तो आज फिर कहीं और भाषण दे रहे हैं अब आप जरा बताइए क्या अनुभव है इन लोगों का दो हजार इक्कीस में पहली बार ये राजनीति में राज्य मंत्री बने कितना दिन का अनुभव है देश की आजादी को आप जानते हैं और अपने पार्टी के नेताओं को भी नहीं जानते हैं जिन लोगों ने काम किया और हम उनके साथ थे और उन्होंने जो मौका दिया और जितना काम किया उसकी कोई चर्चा ये लोग नहीं करते हैं कोई काम नहीं करते हैं हर चीज पर कब्जा किए हुए हैं यहां कितनी बड़ी में पत्रकार में उपस्थित हैं